3-4 दिन तक तबीयत डाउन चल रही है। कोई ना, 1-2 दिन कर लो एडजस्ट, फिर मैं कर दूँगा दोबारा ठीक सब मतलब। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अवर न्यू व्लॉग। आज फिर सुबह से शाम की बाहर है ना, गया हूँ यार की तरह। सुबह तक बारिश आने लग रही थी तो इसी वजह से ऊपर चला गया था। एक नीचे आकर देखा तो 7 बज रहे हैं। जिम में आज जाना नहीं, मंगलवार है, छुट्टी है, तो इसलिए ना कर पाया आज का व्लॉग भी शूट। 1-2 दिन बस थोड़ा सा एडजस्ट कर लो, फिर दोबारा सब ठीक मतलब कंटिन्यू हो जाएगा दोबारा रेगुलर मतलब लॉन्ग वीडियो, यही 7-8-10 मिनट की। फ़िलहाल तो यही 5-6 मिनट की बना पा रहा हूँ कुछ दिन तक। अभी तो मतलब ठीक था, कल भी ठीक टाइम मतलब जो कर आज भी अपलोड 9:30-10 बजे के आसपास करीब हुई वीडियो। 2-3 दिन पे यही लेट वीडियो अपलोड होने लग रही है, तो थोड़ा लेट उठूँ, लेट सो पाऊँ, इसलिए कोई ना 1-2 दिन कर लो एडजस्ट, फिर मैं कर दूँगा दोबारा ठीक सब मतलब पढ़ने लग जाए दोबारा ठीक है टाइम पर, वीडियो से ही टाइम पर। फिलहाल तो ये स्टेडियम में जाऊँगे। संयम तो पूछी तो वो बोला कि मैं तो चक्कर जा रहा हूँ, मम्मी ने लेने तो 1-1.5 घंटे मांगवा थे। 1-1.5 घंटा स्टेडियम में ही आऊँगा अकेला, तो उसके पीछे थोड़ा टाइम पास कराएंगे, उससे भी मिलवाऊँगे फिर, और क्या कराएंगे। सुबह तो कहीं गया ना था तो शूट ना कर पाया आज का। एक बार वो देखो सनसेट, कितना प्यारा लग गया, कितना बढ़िया सनसेट होने लग रहा है। मौसम तो यहाँ पे रोज़ ही ऐसा ही रहा है, 1 नंबर का सनसेट सनराइज 1 नंबर के दिखा है। हल्की हल्की हवा चल रही है। मैं पानी वानी पी लिया, अब जाऊँ हूँ। मम्मी पापा भी ना दिख रहे, पापा शायद नहाने लग रहे, मम्मी बाहर गई होगी, स्टेडियम में गई होगी, तो मैं भी निकल जाऊँ स्टेडियम के लिए। यार देखो हमने बेल लगाई थी यहाँ, अमर बेल क्या करी इसने वैसे तो मतलब, या फिर पूरे इन पे रीलिंग्स पे तो फैल जाओगी, गेट वेट पे कर इन पे जो कर फैल जाओगी ना पूरे में कहता है आड़े का थोड़ा ठीक लगा, थोड़ा ग्रीनरी ज़्यादा लग गई तो बढ़िया लगेगा, ठीक दिखेगा। फ्रीज में देख ली कुछ है कि ना खान पे कुछ, क्योंकि सुबह ही खाया था खाना, उस पीछे कुछ खाया ना यार। कुछ भी ना है, घिया करेले रखे ये आड़े और क्या है, गेवर और वहाँ पेठे की। ये खाने का जी नहीं कर रहा हूँ भी, बाहर जाते टाइम मीठा ना खाया करे ना। तो शाम नहीं खाऊंगा, मतलब शाम में रात नहीं खाऊंगा। फिलहाल तो नहीं चला था स्टेडियम में, कोई मिल गया तैयार दोस्त के लाड लूँ ना, तो 1 घंटा अकेला लाड लूँ, फिर सही है माँ जाओगा। ठीक है, फिर मिलवाते हैं आपको उससे भी। कित है उड़े के एक रहा है मेरा आपा कि जा रहा है क्या करना मेरा। ठीक है बेटा, स्टेडियम में जाऊँगा अंडन थोड़ी बार। हाँ स्टेडियम में जाऊँ के दिखा दी थी ले दो रहे तो दिखा दूंगा। ले दो दिखा दी, कल दिखा दिए क्या का बनाया है रोज घिया। हर कल मेरे अबू ने कहा दी तू रोज घिया बना दे, है आज क्या बना दिया तने परसों। काल की बात है, जब तन दोनों अलग अलग साग बना रहे थे तब बोला रोज घिया गोल दे हुआ है, आज तन ने क्या बना दिया। हाँ 1 नंबर बनाया, आप भी घिया बनाए बैठी है। बेरा हमने में तैयार क्या लिया ना। ठीक है जाऊँ मैं स्टेडियम करना। गाइस आपको कुछ दिखाता हूँ, ये देखो ये दिक्कत छोटे छोटे ये आड़ते फिरते ये इन वो क्या कर रहा है, हेलीकॉप्टर क्या कर रहा है हमारे देसी हेलीकॉप्टर, ये दिखने लग रही है। इसमें कैमरे बहुत कम विजिबल होने लग रहे, पर ये
घने ही आंड रहे हैं इनका। अगर मैं लगा दूँ साइड में फोटो और उस पर थंबनेल पे भी लगा दूँ, उस पर देखिए छोटे छोटे मतलब इनने कह रहा मैं हेलीकॉप्टर इनका 4-5 पंखड़ी हो और 8 आँख पे आकर है दिखाऊँगा, उस पर लगा दूँ फोटो देख लियो। अभी तो थोड़ी तबीयत सी भी ख़राब चल रही है गाइस। तो गाइस स्टेडियम में कभी आकर मैं मतलब जान लग रहा हूँ यार इतना हो जान लग रहा हूँ घर पे। देखो तो हमने एक चीज़ दिखाऊँगा प्यारी सी, देखो कितना प्यारा दिखने लग रहा है चांद। ईब तो जो कर टाइम पास ही ना हो रहा, स्टेडियम में भी आऊँ, जिम में भी चला जाऊँ, घर पे भी चला जाऊँ, तो भी सोच रहा हूँ कोई जॉब वॉब करने की। देखो वहाँ कोई जॉब वॉब मिल गई ना तो व्लॉगिंग के साथ साथ जॉब भी कर लूँ पार्ट टाइम में। फिलहाल तो पे कुछ है ही ना, ये तो जान लग रहा हूँ घर पर। तेनू 1-2 दिन तो थोड़ी तबीयत सी भी डाउन हो रही है, पर सोच रहा हूँ कर लूँ जॉब वॉब भी, क्योंकि थोड़ी सी जॉब के उसमें टाइम पास भी हो जाएगा और पैसे का पैसा, वीडियो भी बन जाओगी पूरे दिन में कुछ ना कुछ, इसलिए तो देखने लग रहा हूँ कोई होगी तो करूँगा। पर फिलहाल तो मैं घर पे जाने लग रहा हूँ, खाना वाना खाऊँगा दिखाऊँगा। आपको क्या बता दो या बोतल ले जी गोली ले बीमार हो रहा हूँ मैं ज़्यादा, तुम ध्यान ना रख मेरा। बुढ़ा ना होया बंदा। भाषण तो डकर है। तो गाइस अब मैं आ गया ऊपर, थोड़ी तबीयत ख़राब हो रही है, इस वजह से 3-4 दिन तक तबीयत डाउन चल रही है, इस वजह से नहीं कर पा रहा मैं वीडियो अपलोड टाइम का, या वीडियो ज़्यादा लंबी शूट नहीं कर पा रहा, इसी वजह से तो थोड़ा कर लियो एडजस्ट 1-2 दिन और। शायद अब तो दवाई लेकर आया था मैं नीचे था, तब हो जाओगी तो ठीक है तबीयत कुछ, तो नहीं तो फिर कल जाना पड़ेगा डॉक्टर के पास ही। ठीक है, इस लोग ने करते यहीं पे एंड, मिलते कल एक और नए इंटरेस्टिंग लोग के साथ, तब तक के लिए बाय।